रहमान रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा बाबरकत है। वेलकम टू आवर चैनल द लर्नर स्पॉट। इस चैनल पे आपको जो भी मालूमाती मटेरियल है रिगार्डिंग JIBP, AIBP या आपके कोई PPSC में आपने टेस्ट देना है, FPSC में देना है, उसके बाद सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में देना है, तो उसके लिए जो भी रेलिवेंट मटेरियल है हम उसके लेक्चर बना के अपलोड करेंगे। तो आप अपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल का बटन दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली सारी वीडियोस ऑन टाइम मिल जाएं। आज हम लोग जिस लेक्चर को देखेंगे या जो हमारा टॉपिक अंडर डिस्कशन है वो है Stage 1 JIBP Stage 1 का जो सब्जेक्ट है ब्रांच बैंकिंग, उसका ये लेक्चर बना है और इसमें हम उसका Chapter 1 जो है उसको कवर करेंगे, दैट इज़ इंट्रोडक्शन टू ब्रांच बैंकिंग। जैसा कि आप देख रहे हैं and book provided by IBP, there is a lot of information, but in order to cover the course we will only focus those material which is important for paper purpose. जो paper के लिए चीज़ें important हैं हम उनको देखेंगे, ठीक है। अगर किसी को, किसी भाई को, किसी बहन को JIBP का material soft form में चाहिए, इसकी book soft form में चाहिए, ठीक है, तो आप हमें comment में बताएं, हम आपको email कर देंगे इंशाल्लाह। इसके अलावा अगर किसी को और कोई ऐसा टॉपिक अकाउंटिंग, फाइनेंस, मार्केटिंग, HRM, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, कुछ भी किसी बंदे को कोई चीज़ ऐसी समझ नहीं आती तो कमेंट में बताएं, उसके ऊपर हम लोग एक अपना फुल फ्लेज लेक्चर बना के अपलोड कर देंगे फॉर योर कंसीडरेशन। स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक ब्रांच बैंकिंग Lecture 1। दिस इज़ इंट्रोडक्शन टू ब्रांच बैंकिंग। सबसे पहले हम लोग जब अपने ब्रांच बैंकिंग की तरफ जाना है तो बेसिक्स से चलते हैं, दैट इज़ बैंक। व्हाट इज़ बैंक? A bank is defined as an institution which has been licensed by the central bank of a country. For example, Pakistan mein central bank State Bank of Pakistan hai, to accept deposits repayable on demand or otherwise and withdrawal by checks, drafts, order or otherwise. This definition also includes specialized banks such as agriculture banks, investment banks, SME banks, microfinance banks and post office savings banks. A bank can also be defined as an institution whose primary activity is to act as payment agent for customers to borrow and lend. Simple. Bank ka kaam kya hai? Ek haath paise lena depositor se, dusre haath paise dena creditor ko. Jo usse net earning hogi, yani ke cost of jo uski kya kehte hain rate of lending minus rate of deposit is equal to profit of the bank. Historical background. Bank ki history dekhte hain. What is the historical background of the bank? The term bank is derived from the Italian word banca. The Jews of Lombardy, a province in Italy, used to transcript money sitting on benches placed in marketplace. Simple. Banca, bench ko kehte the, theek hai. To bench se, ye banca Italian word tha, to banca se aage transform hote, abhi evolving ho ke, abhi is time hum isko bank kehte hain modern world ke andar, theek hai. Uske baad the first modern bank of St. George was founded in Italy in 1406. 1406 mein pehla bank bana. In the beginning, banking operations were restricted to the giving and taking of money, whereas today they are engaged in performing many other financial activities like management of investment funds, credit operations and insurance activities. Bank ka insurance, uske baad aa gaya aapka credit, uske baad aapke aage foreign trade, uske baad aapka aage general operations of the bank, jisme opening of account, उसके बाद पे ऑर्डर दे दिया, CDR दे दिया, उसके बाद बंदे को फिक्स डिपॉजिट करवा दिया, वॉट एवर, ये सारी चीज़ें ये कवर करता है। उसके बाद बैंक के प्राइमरी फंक्शंस क्या है? प्राइमरी फंक्शन ऑफ द बैंक्स, प्राइमरली देर आर टू मेन फंक्शंस ऑफ अ बैंक, एक्सेप्टिंग मनी फ्रॉम द डिपॉजिटर एंड ऑफरिंग दैट मनी इन फॉर्म ऑफ लोन्स टू द क्रेडिटर्स। वो एक हाथ पैसे लिए, दूसरे हाथ दे दिए। डिपॉजिटर लैंड मनी टू द बैंक एंड आर पेड फॉर इट। सिमिलरली द बैंक लैंड्स मनी टू द क्रेडिटर एंड इज पेड फॉर इट। The earning of the bank and its shareholders are thus the difference between these two costs, the cost of deposit and cost of credit. So, cost of credit minus cost of deposit is equal to, जो एक rate पाच जाता है, total deposits के ऊपर उस rate को apply करें तो bank का profit आ जाता है, उसमें से administrative cost आप minus कर लें, उसके बाद taxes minus कर लें, तो simple bank का वो, ये मैं simple बता रहा हूँ, बाकी banks की जो balance sheet होती है वो या income statement होती है वो इतनी easy नहीं होती कि एक हाथ की दूसरे हाथ की और तीन चार steps के अंदर फ़र्क, ऐसे नहीं होता। A bank's primary aim is to keep its depositors and lenders satisfied by giving both parties the maximum benefit in terms of attractive profits and quality services. जो बंदा बैंक के अंदर पैसे रख रहा है वो किस लिए रख रहा है? वो इसलिए रख रहा है ताकि बैंक उसको एक अच्छा और एक रीजनेबल मार्जिन या एक प्रॉफिट दे, ठीक है। जो बैंक ज़्यादा रेट देगा, ऑटोमेटिकली जो बंदा बैंक के अंदर फिक्स डिपॉजिटर है वो ऑटोमेटिकली उस ब्रांच के अंदर या उस बैंक के अंदर चला जाएगा, वहाँ पर पैसे अपने डिपॉजिट करेगा जो कि उसको एक अच्छा रेट देगा। और जो बंदा वो कर्ज़दार है, जिसने कर्ज़ा लेना है, ठीक है, जो कि
क्रेडिटर है वो क्या करेगा, जो उसको थोड़े कम पैसों के ऊपर या थोड़े कम रेट के ऊपर देगा, काइबोर प्लस जो भी उसका मार्जिन होगा उसको थोड़ा कम रखेगा, तो वो उस पे चला जाएगा। बैंकिंग इन पाकिस्तान, पाकिस्तान के अंदर बैंकिंग का जो बैकग्राउंड था वो इतना को ताबनाक नहीं था, क्योंकि जब पाकिस्तान की सेपरेशन हुई 1947 तो पाकिस्तान के अंदर इतने ज़्यादा बैंक्स की ब्रांचेस नहीं थी, लेकिन अल्लाह पाक के करम से और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की काविशों से स्टेट और पाकिस्तान के अंदर जितने भी बड़े बड़े बैंक्स हैं, जितने भी स्टेट पाकिस्तान के अंदर जितने भी बैंक्स हैं उन सब की काविशों से आए पाकिस्तान के अंदर राउंड अबाउट 8500 से लेकर 10,000 11,000 तक ब्रांचें हैं, जो कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर चीज़ों को यानी कि बैंकिंग फैसिलिटीज़ लोगों को प्रोवाइड कर रही हैं, उसके बाद लोगों को जो जो फैसिलिटीज़ बैंक से चाहिए वो उनको प्रोवाइड कर रही हैं। एवरी कंट्री हैज़ इट्स ओन सेट ऑफ लॉज एंड रेगुलेशंस फॉर प्रोटेक्शन ऑफ पब्लिक इंटरेस्ट एंड टू इंश्योर स्मूथ एंड लॉफुल रनिंग ऑफ इट्स बैंक्स। हर मुल्क के अंदर एक सेट ऑफ लॉज होता है जो कि उस बैंक के ऑपरेशंस को मॉनिटर करता है। जैसे पाकिस्तान के अंदर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने सर्टन PRs इसके ऊपर इशू किए हुए हैं, इसके बाद सर्टन उसका एक फ्रेमवर्क है, बाजल स्टेट फ्रेमवर्क है, वॉट एवर एक नंबर ऑफ़ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो कि कोई भी बैंक जो है उसको फुलफ़िल करता है। ये सारी रूल्स एंड रेगुलेशंस क्यों होते हैं, ताकि जो डिपॉजिटर है, जो अल्टीमेटली जिस बंदे ने बैंक के अंदर पैसे रखे हुए हैं उसका इंटरेस्ट जो है वो सेफ गार्ड हो सके। आफ्टर ऑब्टेनिंग, कोई भी पाकिस्तान के अंदर अगर किसी ब्रांच ने या किसी बैंक ने अपना काम स्टार्ट करना है तो उसको पहले स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से एक लाइसेंस चाहिए, एक प्रिंसिपल लाइसेंस चाहिए अपना बैंक वो रखने के लिए। उसके बाद सेक्शन 28 ऑफ बैंकिंग कंपनी ऑर्डिनेंस के तहत उसको आगे अपना ब्रांच बनाने के लिए भी ब्रांच का लाइसेंस भी चाहिए। ठीक है, फंक्शंस ऑफ अ कमर्शियल बैंक, कमर्शियल बैंक के मेनली 6-7 फंक्शंस हैं जो कि वो परफॉर्म करते हैं लोगों को, जो भी उन्होंने फाइनेंशियल कोई चीज़ देनी है, जो भी उन्हें फाइनेंशियल फैसिलिटी देनी है, जो भी उसको बैंकिंग फैसिलिटी देनी है, उसके लिए बैंक कुछ फंक्शंस परफॉर्म करते हैं। पहला फंक्शन क्या है, पेमेंट ऑफ कैश, जिस बंदे ने भाई पैसे रखवाए हैं उसने निकलवाने तो हैं। ठीक है, तो पेमेंट ऑफ कैश, जिस बंदे ने पैसे रखवाए हैं ऑन इट्स ऑर्डर वो प्रेजेंटेशन ऑफ चेक करेगा। ठीक है, तो उसको क्या करेंगे आप, पेमेंट करेंगे। नेटिंग एंड सेटलमेंट ऑफ पेमेंट थ्रू द सेंट्रल बैंक बाय निफ्ट, इसमें सिंपल एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड सी बात है, जो भी बैंकों ने आपस में, मैं हूँ फॉर एग्जाम्पल, मैं एक XYZ बैंक है, मैं उसका वो हूँ अकाउंट होल्डर हूँ। ठीक है, मुझे किसी बंदे ने दूसरे किसी बैंक का चेक दे दिया, मैं वो बैंक का चेक लेके अपना जिसमें अकाउंट होल्डर जिस बैंक का उसमें ले जाके जमा कराऊंगा। ठीक है, कि सर ये मेरा चेक आप क्लियरिंग में लॉन्च कर दें ताकि ये पैसे मेरे अकाउंट में कल या परसों या वॉट एवर जो भी आपका T+1 है या T+2 है उसके अंदर मेरे अकाउंट के अंदर ये पैसे डिपॉजिट हो सकें। ठीक है, मैंने अपने बैंक में ले जाके चेक जमा कराया, बैंक ने उसको निफ्ट के थ्रू दूसरे बैंक में भिजवाया या उसकी मेन ब्रांच में भिजवाया, अगर सेंट्रलाइज ऑपरेशन है अगले बैंक के, वहाँ से अगले दिन फेट आई क्लियरिंग की, मेरा चेक क्लियर हुआ, मेरा अकाउंट क्रेडिट कर दिया। ठीक है, तो ये जो निफ्ट के ऑपरेशन हैं ये नेटिंग के बेस के ऊपर चल रहे हैं, जिस बैंक ने जिससे जितने लेने देने होते हैं वो सबको एट द एंड नेट ऑफ कर देती है। फॉर एग्जांपल HBL है, HBL ने अस्करी बैंक से, अस्करी बैंक ने HBL से 100 रुपये लेना है और HBL ने अस्करी बैंक से 120 रुपये लेना है, तो 20 रुपये ज़्यादा लेने हैं HBL ने, तो 100-100 दोनों का नेट हो गया, अस्करी बैंक 20 रुपये देगा HBL को, सिंपल। उसके बाद आ गए जी इशुएंस एंड सेटलमेंट ऑफ लोकल रेमिटेंसेस फॉर क्विक सेटलमेंट ऑफ डोमेस्टिक ट्रेड, डोमेस्टिक ट्रेड है, एक बंदा फॉर एग्जांपल पेशावर में बैठा हुआ है, दूसरा उस बंदे का जो वेयर हाउस है या उस बंदे का फॉर एग्जांपल जो गोदाम का काम है, ठीक है, जो उस बंदे का यानी कि शोरूम है वो कराची में, उस बंदे का जो पीछे परचेजिंग वो जहाँ से कर रहा है, फॉर एग्जांपल हम फर्नीचर की मार्केट की बात कर लेते हैं, तो चिन्योट से सामान खरीद रहा है। ठीक है, तो वो बंदा यहाँ से क्या करके, उसने चिन्योट अगर पैसे देने हर दफ़ा फिजिकली खुद थोड़ा जाएगा, यहाँ से उसको किसी भी तरीके से ऑर्डर अपना प्लेस करेगा, यहाँ से किसी भी उसका जो बैंक है फॉर एग्जांपल उसका अकाउंट HBL के अंदर है तो वो HBL में जाएगा, तो उसके अकाउंट के अंदर ऑनलाइन पैसे यहाँ से ट्रांसफ़र करा देगा कि ये भाई मैंने आपको पैसे भेज दिए, आप मेरा सामान वहाँ से डिस्पैच कर दें। लेंडिंग मनी टू कमर्शियल एंड प्राइवेट बोरोवर्स विच हेल्प्स इन रेगुलेटिंग द ओवरऑल इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ ऑफ द कंट्री, सबसे पहले कमर्शियल एंड प्राइवेट बोरोवर्स, कमर्शियल बोरोवर्स कॉरपोरेशन और प्राइवेट बोरोवर्स इंडिविजुअल्स बैंक से कौन कौन सी चीज़ें रहते हैं, फॉर एग्जांपल अगर एक सैलरीड पर्सन है तो जाकर एडवांस सैलरी लेगा, पर्सनल लोन लेगा, क्रेडिट कार्ड लेगा, कार फाइनेंस लेगा, इस तरह की चीज़ें पर्सनली ले ली। और आपका अगर कोई कॉर्पोरेट है तो आपसे ट्रेड फाइनेंस लेगी, वो आपसे RF लेगी, रनिंग फाइनेंस जिसको कहते हैं, वो आपसे प्लेज की फैसिलिटी लेगी, एटसेट्रा। तो ये सारी फैसिलिटीज़ जो हैं ये किसी भी मुल्क की इकोनॉमी को प्रॉपर वे में चलाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। अगला फंक्शन फाइनेंसिंग ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड एंड इंटरनेशनल सेटलमेंट्स ऑन बिहाफ ऑफ कस्टमर्स, किसी भी बंदे ने बाहर से कोई भी चीज़ मंगवानी है तो उसकी जो भी ट्रांजैक्शन होगी वो बैंक टू बैंक होगी। ठीक है,
मैं अगर यहाँ बैठा हूँ तो मैंने बाहर पैसे भिजवाने, तो मैं कैसे भिजवाऊंगा? बैंक के अलावा कोई रास्ता ही नहीं है, ठीक है। तो बैंक मेरे जब भी डॉक्यूमेंट एक्सेप्ट करेगा, ठीक है, मेरे फॉर एग्जांपल डीपी पे कोई सामान आया, डीपी मतलब डॉक्यूमेंट अगेंस्ट पेमेंट, ठीक है, डीपी पे मेरा कोई सामान आया तो बैंक ने मुझे जब भी डॉक्यूमेंट देने हैं तो उसके अगेंस्ट मेरे से पैसे लेने, ठीक है। अगर मैं और अगर फॉर एग्जांपल मेरे पास कोई पैसे नहीं है, ठीक है, तो उसके अगेंस्ट बैंक मेरा कोई फाइनेंसिंग वगैरह होगी, ठीक है, उसमें क्वेश्चन अवेलेबल होगा तो बैंक उसको मुझे डॉक्यूमेंट्स सब देगा। आगे आ गया जी फाइनेंसिंग ऑफ लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स। किसी भी मुल्क के अंदर कोई भी कॉरपोरेशन ने कोई, यानी कि अपना कोई क्या कहते हैं, नए ऑपरेशन स्टार्ट करते हैं, ठीक है, अपने कोई यानी कि अपने ऑपरेशन को बढ़ाना है तो उसके लिए उसको कुछ चीज़ों की ज़रूरत होगी, ठीक है, फाइनेंसिस की ज़रूरत होगी। तो फाइनेंसिस कहाँ से अरेंज करेगा? लाजमी बात है बैंक से अरेंज करेगा। बैंक इन दोनों चीज़ों को, जैसा कि पॉइंट नंबर 7 के ऊपर है, मैच करते हैं, लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म दोनों चीज़ों को मिलते हैं ताकि उनको लिक्विडिटी का इशू ना हो। ऑलमोस्ट ऑल द फंक्शन ऑफ द कमर्शियल बैंक्स कैन बी परफॉर्म थ्रू देयर ब्रांच नेटवर्क। उनकी जो ब्रांचें हैं उन्हीं के थ्रू ये सारे फंक्शंस परफॉर्म किए जाते हैं, क्योंकि एक बैंक है एक्स वाई जी, उसका हेड ऑफिस कराची के अंदर है, और अगर उसने किसी बंदे को जाके बैंकिंग सर्विस देनी है हुंजा में या हुंजराब में या सकरदू में या आगे खपलू में या शिगर में जाकर देनी है, तो वो हेड ऑफिस यहाँ से खुद चल के थोड़ा ही जाएगा। उसने वहाँ पर एक ब्रांच बनाई हुई है जो कि वहाँ की सारी जो चीज़ें जो रिक्वायरमेंट्स हैं उसको फुलफिल करेगा। आगे आ जाएंगे हम लोग, पढ़ेंगे बैंकिंग चैनल्स, व्हाट आर द चैनल्स थ्रू विच दीज सर्विसेज आर प्रोवाइडेड टू द कस्टमर्स। कस्टमर को ये सर्विसेज कैसे दी जाती हैं? थ्रू सम चैनल्स, मेनली 5 चैनल है। सबसे पहले हो गया ब्रांच होगी, ATM हो गया, उसके बाद CDM कैश डिपॉजिट मशीन है, वंस अपॉन अ टाइम देखते थे हम लोग, अभी तो मैंने कभी नहीं देखी, MCB की एक देखी है बस, ये इधर हमारे नाजमाबाद के वसीनिटी के अंदर लगी हुई है किसी जगह पे, ठीक है, वो भी शायद कभी कभी चलती है, लेकिन चलती है सही, मैंने देखी है, यानी कि इस चीज़ का मैं गवाह हूँ कि भाई CDMs हैं, ठीक है। उसके बाद आ गया आपका मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग, ये 5 चैनल हैं जिनके थ्रू बैंक अपनी जो भी उन्होंने सर्विस देनी होती है, जो भी उन्होंने अगले बंदे की कोई नीड कैटर करनी होती है, वो इनके थ्रू प्रोवाइड करता है। ब्रांच, सबसे पहले ब्रांच। अ ब्रांच इज़ अ रिटेल लोकेशन दैट ऑफर्स अ वाइड एरिया ऑफ फेस टू फेस एंड ऑटोमेटेड सर्विसेज टू इट्स कस्टमर। दीज सर्विसेज रेंज फ्रॉम अकाउंट एंड लॉकर ऑपरेशंस टू एक्विजिशन लोन्स / एडवांसेस एंड रीपेमेंट फैसिलिटीज। मोस्ट ऑफ द फंक्शंस ऑफ अ बैंक इन्वॉल्विंग कस्टमर इंटरेक्शन एंड डन वाया बैंक ब्रांचेस। ब्रांचेस ऑफन एक्ट एज बोथ सेल्स एंड सर्विस सेंटर्स ऑफ बैंक प्रोडक्ट्स। बैंक ने कोई भी किसी को फैसिलिटी देनी है, कोई भी किसी को सर्विस देनी है, तो वो अपनी ब्रांच के थ्रू देगा। आगे आगे हम ATM, ऑटोमेटेड टेलर मशीन, ठीक है, ATMs लगी हुई हैं हर बैंक के बाद बाहर, हर बैंक के बाद पास, ठीक है। आपने अपने अगर पास आपके पास डेबिट कार्ड है, आपने जाके ATM के अंदर डालना है, किसी भी ATM में, XYZ बैंक का है, आप ABC बैंक के अंदर जाके अपना ATM कार्ड डालें, इतने पैसे निकालने लेके घर आ जाएं, आपको बैंक ओपन है नहीं ओपन है इस चीज़ की टेंशन ही कोई नहीं, ठीक है। आपने जाना है जाके बेहतरीन तरीके से अपना पिन नंबर डालें, पैसे निकालें, घर आ जाएं 24/7। CDMs कैश डिपॉजिट मशीन, जैसे कि पहले बताया कि कैश डिपॉजिट मशीन में मैं अपना कार्ड डालूंगा, अपना अकाउंट नंबर डालूंगा, जितना मैंने कैश डिपॉजिट करना है उतना डालूंगा और घर आ जाऊंगा, यानी कि पैसे जमा कराने के लिए भी मुझे अब किसी फिजिकल कैशियर की ज़रूरत नहीं है। मोबाइल बैंकिंग, ईजी पैसा, मोबाइल बैंकिंग का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में सबसे पहले क्या आता है? ईजी पैसा, ठीक है। ईजी पैसा कैसे जी? मैं यहाँ कराची में बैठा हूँ, मैंने किसी बंदे को पेमेंट करनी है हुंजा में, हुंजा से भी आगे चले जाए रिमोट एरिया में, मैंने उसको खुजरा पास पे एक बंदा, उसको मैंने पैसे देने हैं, ठीक है, मैं उसको वहाँ पर यहाँ से मैं किसी भी ईजी पैसा एजेंट के पास चला जाऊँगा, या मैं अपना इधर टेलनार के सिम के ऊपर या कोई भी मेरे पास सिम है मैं उसके ऊपर अपना अकाउंट खोलूँगा मोबाइल बैंकिंग, वहाँ पे बेहतरीन उसको मैं पैसे भिजवा दूँगा, वो वहाँ पर जाके जिस भी रिटेलर के पास जाएगा उसको अपना मैसेज दिखाएगा, वो उसकी आईडी कार्ड की कॉपी लेगा, उसको पैसे दे देगा। देखें, दिस इज़ अ रेवोल्यूशन इन बैंकिंग। हम लोगों ने मोबाइल बैंकिंग इस्तेमाल करके पेमेंट सिस्टम को रेवोल्यूशनाइज कर दिया है। एक बंदे को मैं कराची में बैठ के सहरा थर के किसी दूर दराज इलाके में पैसे भिजवा सकता हूँ, ठीक है सर। आगे हम आ गए इंटरनेट बैंकिंग। मैंने अपने मोबाइल के अंदर एक ऐप डाउनलोड की जिस रिस्पेक्टिव बैंक के अंदर मेरा अकाउंट है, ठीक है जी। उसके बाद मैंने क्या किया, लॉगिन किया, सिवाय कैश विड्रॉल के बाकी जो भी काम है, मोबाइल टॉप अप के, इलेक्ट्रिक का बिल पेमेंट, PTCL का बिल पेमेंट, ठीक है, उसके बाद जनाब बच्चों के स्कूल की फीसें,
बाय एयर आपने कहीं जाना है तो एयरलाइन की टिकट, बाय रोड कहीं जाना तो बस की टिकट, बाय ट्रेन कहीं जाना तो ट्रेन की टिकट, हर चीज़ आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। हर चीज़ की आप पेमेंट ऑनलाइन कर सकते हैं। किसी को आपने पैसे देने हैं ऑनलाइन, क्रेडिट कार्ड की पेमेंट करनी है ऑनलाइन, किसी बंदे को आपने अपना फॉर एग्जांपल आप रेंटल किसी जगह पे रहते हैं तो आपने उसको रेंट देना है ऑनलाइन, रेंट उसके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। इससे ज़्यादा और क्या रेवोल्यूशन आएगी बैंकिंग इंडस्ट्री के अंदर, ठीक है जी। तो ये हमारा आज का जो टॉपिक था ये इतना ही था। इंशाल्लाह बाकी चैप्टर नंबर 2 जो है उसकी मैं वीडियो कल अपलोड करूँगा। मेरे साथ रहिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, और अगर आपका कोई भी हमारे इस चैनल से रिलेटेड या हमारे इस टॉपिक से रिलेटेड या इवन के JIBP AIBP, बल्कि मैंने शुरू में एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम बता दिया था कि हमारे पास JIBP AIBP, उसके बाद अगर आपने कोई और बैंकिंग डिप्लोमा करना है, कोई और चीज़ करनी है, FRM करना है, आपने PPSC में कुछ करना है, आपने FPSC में करना है, सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में करना है, ठीक है, उसके लिए आपको कोई भी मटेरियल चाहिए, ठीक है, उसके लिए आपको कोई भी गाइडेंस चाहिए, ठीक है, किसी चीज़ की समझ नहीं आ रही उस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो चाहिए, ठीक है, तो कमेंट्स के अंदर आप हमें बताएं, हम आपकी जो भी यानी कि डिमांड के ऊपर इंशाल्लाह मैं वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा, ठीक है। और ये सारा कुछ जो है ये दिस इज़ अ सोशल सर्विस फॉर वेलबींग ऑफ माई ब्रदर्स माई सिस्टर्स। जिन लोगों को कोई ट्विटर नहीं मिल रहा आजकल, जो हालात हैं वैसे भी कराची में तो जो हालात हैं वैसे भी ना, तो जिन लोगों को कोई ट्विटर नहीं मिल रहा, जिन लोगों को कोई चीज़ नहीं मिल रही, ठीक है भाई जान, वो मुझे बताएं, मैं उनके जो जो उनको जिस टॉपिक पर चीज़ चाहिए, जो मटेरियल चाहिए, दिस इज़ फ्री ऑफ कॉस्ट, सारा कुछ मुफ्त, ठीक है भाई। मेरे पास सारा कुछ मेरे लैपटॉप में पड़ा हुआ है, जो किसी को कोई किताब चाहिए, किसी बंदे को कोई गाइड चाहिए, किसी बंदे को कुछ भी चाहिए, मुझे बताएं, मेरे पास है तो ठीक है, नहीं तो मैं कहीं से अरेंज कर लूँगा, किसी का यानी कि रिक्वेस्ट कर लूँगा कि भाई जान मुझे दे दें, मैंने फलाने भाई को देनी है, तो इंशाल्लाह हम आपको प्रोवाइड करेंगे। बाकी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है, ताकि हमारी आने वाली जो भी वीडियोज़ हैं वो आप लोगों तक जा सकें। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।